संभल के सांसद जियाउर रहमान बर्क की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। अब उनके सामने एक और नई मुसीबत सामने आ खड़ी हुई है। दरअसल घर पर अवैध निर्माण के मामले में उन्हें नोटिस थमाया गया है। इससे पहले उनके खिलाफ बिजली चोरी और संभल में हिंसा भड़काने के मामले में केस दर्ज किया जा चुका है। समाजवादी पार्टी के सांसद जियाउर रहमान के दीपा सराय इलाके में जो घर है उस पर ये नोटिस भेजा गया है। ये तीसरी बार है जब जियाउर रहमान बर्क को किसी मामले में नोटिस भेजा गया है। घर के अवैध निर्माण को लेकर जारी इस नोटिस के बाद उम्मीद की जा रही है कि उनके घर पर बुलडोजर भी चल सकता है। उन्हें इस नोटिस का जवाब देना होगा। अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई के तौर पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है।